भाई दिल्ली में जो है पटाखों पे बैन हट चुका है एंड अभी आप लोग दिल्ली के हाल देख सकते हो। ये इतनी भीड़ ना किसी और चीज़ के लिए नहीं है, ये है पटाखों के अनबैन होने के बाद पटाखों की शॉपिंग के लिए लोगों की भीड़। ठीक है, एंड आप लोग देख सकते हो कितने सारे लोग आए हुए हैं। ये है ग्रीन पटाखे वाले, ठीक है, अनूप कुमार एंड सन्स जो वहाँ पे है दिल्ली में। वहाँ पे अभी जो है मेरा फ्रेंड वहाँ पहुँचा हुआ है और वो मुझे ना ये सारी क्लिप्स भेज रहा है। एंड आप लोग देखो यार, मैं तो खुद हैरान हूँ कि पटाखों का इतना क्रेज़ दिल्ली में। और ये तो अभी जब तक बैन था, आज या शायद कल सुप्रीम कोर्ट ने जो बैन किया है पटाखों पे, उस वजह से इतनी भीड़ है। और ये भीड़ देखो यार, ये कितने क्रेजी लोग हैं जो पटाखों के लिए इतनी भीड़ है। शॉर्ट्स अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।